Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. Okay, now time to bye bye Kathmandu. Oh my god, rainy मौसम. तो लग रहा है कि बारिश हो रहा है. पूरा अंधेरा छाया हुआ है ऊपर. हम लोग तो नीचे जा रहे हैं. काफ़ी ऑफ रोड है, काफ़ी ख़राब रास्ता है. गूगल ये जो गूगल मैडम है हम लोगों को एक ख़तरनाक सा रोड से लेके जा रहा है. पता नहीं कौन सा रोड है. आने वक्त ये रोड नहीं मिला, अभी जाने के टाइम ये रोड कैसे मिल गया. ये तो देख रहे हैं पूरा लैंडस्लाइड इलाका है पूरा, और रोड एकदम ख़राब है. फिलहाल अभी जो रोड देख रहे हैं थोड़ा अच्छा है, मगर पिछले करीबन 50 किलोमीटर रोड पैच बिल्कुल ऑफ रोड है. अभी यहाँ का लोग यहाँ पर कैसे खेती बाड़ी कर रहे हैं. देखो, ये देखो, ये खेती बाड़ी कर रहा है. और बच्चा लोग हमको देख के डर गया. और ये इधर का लोकल शक्तिमान देखो जा रहा है, स्कूटी लेके जा रहा है. देखो देखो देखो, हम लोगों को देख के ऐसे कर रहा है. भाई साहब, मैंने रेस नहीं करना है. हाँ बाइक लेकर आया. हाँ, बाइक लेके पूरा. नेपाल. गुड. कहाँ पे जा रहे हो? अभी इंडिया जा रहा है. पोखरा घूम लिया, काठमांडू घूम लिया, अभी इंडिया जा रहा है. मेरा नाम शुभो है. आप कहाँ पे है इंडिया का? कोलकाता. कोलकाता, वेस्ट बंगाल. हाँ. बहुत अच्छा है. ठीक है, इधर का लोकल फूड है. ओह, इधर लैंडस्लाइड हुआ था रिसेंटली. ये रहा ओरिजिनल नेपाल का ऑफ रोड. गॉड गॉड गॉड. खाबर होटल, खाना मिलेगा. आप लोगों को नेपाल का ऑफ रोड तो दिखा दिया. हालत ख़राब हो गया है. ये मेरा बाइक जो रिपेयर कर रहा है, इसका फॉल्ट है ये. वो मुझे बताना चाहिए था कि चेंज पॉकेट ख़त्म हो. नहीं बताया उसको, तो जाके जो मैं दूंगा तो वही जानता है. अगर अभी भूख लगा है, सुबह से कुछ ब्रेकफास्ट नहीं किया है, तो रोड साइड एक होटल में हम लोग रुके हैं, तो कुछ खा लेते हैं, उसके बाद जर्नी स्टार्ट करते हैं. और जिस होटल में हम लोग खाने के लिए रुके उसका व्यू देखिए. और ये पानी, नदी का पानी बह रहा है. ये सुंदर सा एक पानी बहने वाला साउंड बहुत अच्छा लग रहा है.
50 से 60 किलोमीटर जा रहा है, चेन पूरा ख़त्म हो जा रहा है, चेन पूरा ढीला हो जा रहा है, चेन को फिर से टाइट करना पड़ रहा है, फिर से लूप करना पड़ रहा है, फिर आगे बढ़ना पड़ रहा है, नहीं तो बाइक फर्स्ट और सेकंड गियर नहीं ले रहा है। रोड बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। नेपाल से अगर आप रक्सौल से काठमांडू घुसेंगे तो इस रोड से ऊपर जाना पड़ेगा, और पूरा रोड ऐसा ही है, पूरा लैंडस्लाइड इलाका है। दूसरी तरफ से गाड़ी भी आ गया तो रुकने का जगह नहीं है। दाराज नहीं করে থাক। এই রাস্তা কোথায়? এটা নামতেই হবে, এটা নামতেই হবে। আমি আগে নিচে নামছি। খুব টাফ ভাই, খুব টাফ, গুরুদম মার থেকেও টাফ। আর এটা মনে হয় রিসেন্টলি কয়েকদিনের মধ্যে মনে হয় ল্যান্ডস্লাইডটা হয়েছে। সরি, আমি তো বাংলায় বলে ফেললাম। माय गॉड भाई साहब, रोड देखिए भाई साहब, फट के 4 हो गया। थोड़ा सा भी थ्रॉटल दे रहे तो टायर इधर उधर जा रहा है।
होता है भाई लोग। जहाँ कहीं भी घूम लो, अपने देश जैसा सुकून कहीं नहीं मिलता। ये सिर्फ मेरे लिए नहीं, हर किसी के लिए शायद ऐसा ही होता है। आप लोगों को दिखा है वो एक लाइक कमेंट तो बनता ही है बॉस। उस रोड, वो सब रोड के लिए तो एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और कुछ अच्छे कमेंट कर दीजिए। जैसे इससे मेरा हौसला और भी बढ़ जाएगा और आपको भी नए वीडियो नए जगह दिखाने की कोशिश करते रहूँगा। और बाय बाय नेपाल। नेपाल इज़ वेरी ब्यूटीफुल कंट्री। और यहाँ का लोग भी बहुत अच्छा है, एवरी टाइम हेल्प किया है। और वेलकम टू इंडिया। ऑफिशियली मेरा राइड एंड हो रहा है इधर। अभी पूरा सीरीज तो एंड हो रहा है। ज़रूर अगर पिछले वाला वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए। एवरी वीडियोस को लिंक इन माय कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन ऑल्सो। ओके, सेफ राइड विथ लाइफ। बाय।